Here is question number 26 of All India Open Online Test. Question number 26 is a very good question. Basic knowledgeful question. देखिए क्या कह रहा है क्वेश्चन. ln n not upon n versus time t graph for three different decays a b and c are shown in the graph. First of all, find out ln n not upon n versus t graph. Here we are writing n equal to n not e raised to power minus lambda t. Basic equation for radioactive decay. N upon n not e raised to power minus lambda t. Taking log on both sides, ln n upon n not is equal to minus lambda t. But question is saying ln n not upon n. तो अगर आप यहां पर ln n not upon n लिखेंगे तो क्या आ जाएगा? Plus lambda t. If we are taking this on y axis, this taking on x axis, this is representing the equation y equal to mx. Means slope of ln n not upon n versus t graph is equal to lambda. Tan theta is equal to lambda. Dekhiye graph. In the question, ln n not upon n versus t graph. Teen straight lines aapko given hai. This is for A, this is for B, this is for C. यहां this angle is 30 degree. This angle is 30 degree means total angle is what? 60 degree. तो lambda A, dk constant for A, dk is tan 60 degree. Lambda B. अब lambda B के लिए देखो आप, ये theta. From this graph you can say 30 plus theta plus 30 is equal to 90. This is giving you theta is equal to 15. So total angle for the B, this is, and this is 30 degree plus 15 means lambda B is 1045. Lambda C is what? Tan C 30 degree. ये तो हुआ इस क्वेश्चन का बेसिक कॉन्सेप्ट. Now, read question further. If a certain radioactive material undergoes the three decays simultaneously, अगर कोई एक सब्सटेंस तीनों डीके प्रोसेस से गो थ्रू हो रहा है तो टोटल रेट ऑफ डीके क्या हो जाएगा? टोटल रेट ऑफ डीके आर इज इक्वल टू आर डीके बाय द थ्रू ए प्रोसेस, डीके बाय द बी प्रोसेस एंड डीके बाय द सी प्रोसेस. Total rate of decay. This is lambda equivalent n is equal to lambda a n plus lambda b n plus lambda c n cancel out. Means the equivalent decay constant for this process, lambda equivalent is equal to lambda a plus lambda b plus lambda c. और क्वेश्चन में इक्विवेलेंट डीके कांस्टेंट पूछा हुआ है और तीनों वैल्यूज आपके पास है. इफ यू आर पुटिंग 1060 root 3 1045 1 1030 1 by root 3 यू कैन गेट 4 टेकिंग एलसीएम root 3 3 प्लस 1 प्लस 1 मींस 4 प्लस हियर root 3 4 प्लस रूट 3 बाय रूट 3 और अरेंज कर लीजिए इसको इस फॉर्म में. यू विल गेट आंसर 4th 1 प्लस 4 बाय रूट 3 आंसर इज 4th. तो ये था क्वेश्चन नंबर 26. बहुत शानदार क्वेश्चन. चलिए अब बढ़ते हैं. हियर इज क्वेश्चन नंबर 27. क्वेश्चन नंबर 27. एन इंडक्टर ऑफ 10 बाई पाई स्क्वायर मिली हेनरी इज यूज्ड इन अ ट्यून्ड कलेक्टर ऑसिलेटर ट्रांजिस्टर ऑसिलेटर to produce oscillations of 25 kilohertz required capacity of capacitor for its tank circuit. Transistor oscillator mein jo basic circuit hota hai to produce oscillation, that is LC circuit. LC aur LC ek parallel LC circuit hota hai jiske andar ek inductor aur ek capacitor dono mutually parallel connected hote hain aur iski jo frequency hoti hai that is given by 1 upon 2 pi under root LC. In this question, frequency is given.
25 kilohertz. Inductor, inductor का inductance भी given है 1/2 pi √L. L क्या है? 10/π² मिली 10^-3 हेनरी into C means capacity is to be calculated. By solving this, you can get C is equal to 0.04 microfarad. तो ये था एक सिंपल जस्ट कैलकुलेशन थी और कुछ नहीं था. चलिए आगे बढ़ते हैं फॉर द नेक्स्ट क्वेश्चन. हाँ जी, बात करते हैं क्वेश्चन 28 की. क्वेश्चन 28, क्वेश्चन पढ़े एक बार. इन अ सर्टन न्यूक्लियर रिएक्शन, न्यूक्लियर रिएक्शन का क्वेश्चन है, मीन्स न्यूक्लियर फिजिक्स का क्वेश्चन, और हमेशा ट्रिपल ई में रेडियोएक्टिविटी फिजिक्स का क्वेश्चन आता ही आता है. प्लीज बी केयरफुल. A^2 / 240 ब्रेक हो रहा है B^100 प्लस C^140 प्लस एप्साइलन इज गिवन हियर. एप्साइलन इज द एनर्जी रिलीज इन द रिएक्शन. दिस इज द एनर्जी रिलीज्ड इन द रिएक्शन. हो गया. इफ बाइंडिंग एनर्जी पर न्यूक्लियम, देखिए जब भी किसी क्वेश्चन में एनर्जी गिवन होती है, दो मेथड होते हैं, या तो मास गिवन होता है या फिर बाइंडिंग एनर्जी गिवन होती है. इस क्वेश्चन बाइंडिंग एनर्जी गिवन है, कैलकुलेट करिए एप्सिलॉन की वैल्यू. बाइंडिंग एनर्जी गिवन नहीं है, बाइंडिंग एनर्जी पर न्यूक्लियॉन गिवन है. तो बी केयरफुल. ए बी एट सी 7.6, 8.2 and 8.8, देन द वैल्यू ऑफ एप्सिलॉन. एप्सिलॉन का वैल्यू होगा टोटल बाइंडिंग एनर्जी ऑफ प्रोडक्ट्स माइनस टोटल बाइंडिंग एनर्जी ऑफ रिएक्टेंट्स. प्रोडक्ट, प्रोडक्ट कौन कौन है? ये तो है रिएक्टेंट और ये क्या है? प्रोडक्ट्स. तो प्रोडक्ट्स की टोटल बाइंडिंग एनर्जी क्या आ जाएगी? आप जानते हैं बाइंडिंग एनर्जी पर न्यूक्लियॉन इज व्हाट? EB/A. मुझे चाहिए बाइंडिंग एनर्जी, तो क्या करोगे? EBN into A. EBN फॉर B आपको दे रखा है 8.2 मेगा इलेक्ट्रॉन वोल्ट पर न्यूक्लियॉन, और इसका मास नंबर कितना है? 100. मल्टीप्लाई करिए बाय 100 प्लस अगला प्रोडक्ट कौन है? C. इसका बाइंडिंग एनर्जी पर न्यूक्लियॉन कितना है? 8.8 इनटू इसका मास नंबर 140 माइनस रिएक्टेंट कौन है? A. A का बाइंडिंग एनर्जी पर न्यूक्लियॉन 7.6 इनटू इसका मास नंबर 240. सॉल्व करोगे यू विल गेट 228, जो कि इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है. ठीक है. क्वेश्चन नंबर 29 ड्यूअल नेचर ऑफ रेडिएशन मैटर से पूछा हुआ क्वेश्चन है. इस चैप्टर में दो सेक्शन है, फोटो रेडिएटेड मैटर वेव्स. और इस क्वेश्चन की ब्यूटी देखिए, आप दोनों क्वेश्चंस को क्लब किया हुआ है. क्वेश्चन थोड़ा सा लेंथी है लेकिन पढ़िए मजा आएगा. क्वेश्चन नंबर 29, इन अ फोटोइलेक्ट्रिक एक्सपेरिमेंट अ मेटालिक सरफेस ऑफ 2.2 इलेक्ट्रॉन वोल्ट इज इल्यूमिनेटेड विद अ लाइट ऑफ वेवलेंथ 400 नैनोमीटर. ये एक मेटालिक सरफेस और इस पर एक फोटोन इंसिडेंट हो रहा है ऑफ वेवलेंथ 400 नैनोमीटर. मेटल का वर्क फंक्शन आपको दे रखा है 2.2 इलेक्ट्रॉन वोल्ट. जब फोटोन आएगा एनर्जी लाएगा, इलेक्ट्रॉन इस एनर्जी को रिसीव करेगा. जैसे इलेक्ट्रॉन इंसिडेंट एनर्जी को रिसीव करता है, इट बिकम्स एक्साइटेड और ये इधर उधर मूव करना स्टार्ट करता है और कोलिजन्स करते हुए बाहर सरफेस से आ जाता है. यह है फोटोइलेक्ट्रिक का बेसिक. क्वेश्चन देखिए आगे. अज्यूम दैट एन इलेक्ट्रॉन मेक्स टू कोलिजन्स बिफोर बीइंग इमिटेड. क्वेश्चन क्या कह रहा है? अज्यूम दैट एन इलेक्ट्रॉन मेक्स टू कोलिजन्स बिफोर बीइंग इमिटेड एंड इन ईच कोलिजन 10% ऑफ एनर्जी इज लॉस्ट. जैसे यहां से बढ़ेगा, कोलिजन करेगा, 10% लॉस होगा. अगर 10% लॉस होता है तो बोलो कितना परसेंट बचता है? 90%. फिर नेक्स्ट कोलिजन करेगा, फिर 10% का लॉस होगा. तो
तो 10% यहां लॉस हुआ तो यहां बचा 90%, 10% यहां लॉस हुआ यहां बचा 90%, तो इस टाइम पर इलेक्ट्रॉन के पास एनर्जी क्या होगी वो कैलकुलेट करिए, एंड देन द अप्रोक्सिमेट डी ब्रोगली, देन इस इलेक्ट्रॉन को सरफेस से बाहर निकालिए तो सरफेस की क्या मिल जाएगी आपको, काइनेटिक इलेक्ट्रॉन की इमिटेड इलेक्ट्रॉन क्या मिल जाएगी आपको, काइनेटिक एनर्जी। और अगर इलेक्ट्रॉन काइनेटिक एनर्जी आ गई तो यू कैन कैलकुलेट डी ब्रोगली वेवलेंथ। क्वेश्चन क्लियर है ना, चलिए स्टार्ट करें। सबसे पहले एनर्जी ऑफ इंसिडेंट इंसिडेंट फोटोन, एनर्जी ऑफ इंसिडेंट फोटोन इक्वल टू एस सी बाय लैम्डा, शॉर्टकट यूज कर सकते हैं आप 1240/400, आंसर आएगा इलेक्ट्रॉन वोल्ट के अंदर 3.1 इलेक्ट्रॉन वोल्ट। ये तो आ गई एनर्जी इंसिडेंट एनर्जी, यस। फर्स्ट कोलिजन 10% लॉस, सेकंड कोलिजन 10% लॉस, फर्स्ट कोलिजन बचेगा कितना 90/100, सेकंड कोलिजन बनेगा 90/100 ऑफ प्रीवियस वन, मींस यू कैन राइट लॉस ऑफ मतलब रिमेनिंग एनर्जी आफ्टर टू कोलिजन, रिमेनिंग एनर्जी ऑफ इलेक्ट्रॉन आफ्टर टू कोलिजन्स इज इक्वल टू 90/100 एक बार, 90/100 दूसरी बार, किसका इंसिडेंट का, तो ये आ जाएगा सॉल्व करने पर 11 कट जाएगा 81/3, 1/81, 3/2, 4 आंसर आ रहा है 2.511 इलेक्ट्रॉन वोल्ट। ये तो हो गई एनर्जी यहां पर। अब यूजिंग एनर्जी कंजर्वेशन, के ई इज इक्वल टू इंसिडेंट माइनस वर्क फंक्शन 2.551 - 2.2, इलेक्ट्रॉन की एनर्जी क्या जाएगी 0.311 इलेक्ट्रॉन। आ गया, ये तो आ गया इलेक्ट्रॉन का काइनेटिक एनर्जी। अब इफ इलेक्ट्रॉन इज एक्सेलरेटेड फ्रॉम रेस्ट थ्रू अ पोटेंशियल वी, देन इट्स काइनेटिक एनर्जी विल बी क्यू इनटू वी, जहां वी ए क्या हो जाएगा एक्सेलरेटिंग पोटेंशियल ऑफ इलेक्ट्रॉन। अगर आपके पास चार्ज पता है आपको इलेक्ट्रॉन का क्या होता है ई, एक्सेलरेटिंग पोटेंशियल वी ए, तो E से E कट जाएगा, एक्सेलरेटिंग पोटेंशियल ऑफ इलेक्ट्रॉन 0.311 वोल्ट आएगा। देख रहे हैं क्वेश्चन को, यस, इलेक्ट्रॉन का एक्सेलरेटिंग पोटेंशियल आ गया है। और डी ब्रोगली वेवलेंथ के लिए फॉर्मूले आपने पढ़े ही होंगे, डी ब्रोगली वेवलेंथ फॉर द इलेक्ट्रॉन एच अपॉन अंडर रूट 2mk काइनेटिक एनर्जी, या फिर एच अपॉन अंडर रूट 2mq इंटू वी ए। अगर यहां वैल्यू पुट करोगे या शॉर्टकट यूज करोगे जो कि गिवन है एनसीईआरटी में 150/VA एंगस्ट्रॉम अंडरवुड वोल्ट, तो यहां रखा हमने 150/0.311, आपको मिलेगा 22 एंगस्ट्रॉम। और यह है क्वेश्चन ऑप्शन नंबर 4, तो इसका फोर्थ ऑप्शन करेक्ट है। यह था आपका क्वेश्चन नंबर 29, थोड़ा सा लेंथी है लेकिन पूरा चैप्टर ने ले लिया है। क्वेश्चन नंबर 30 में आपको सिंबल दिया है और आप सब जानते हैं दिस इज सिंबल ऑफ एंड गेट, इनपुट ए इनपुट बी, तो आपको आउटपुट मिलेगा क्या ए डॉट बी होल बार। आप देखिए इसमें अगर दोनों इनपुट डिफरेंट हैं तो यू विल गेट आंसर ए डॉट बी होल बार, अगर आप दोनों इनपुट सेम कर देते हो, दोनों इनपुट सेम कर देते हो, ये ए तो ये भी ए हो गया, ये भी ए हो गया, गेट तो अभी भी कौन सा है NAND, तो आंसर आएगा वाई इज इक्वल टू ए डॉट ए होल बार मीन्स ए बार। क्वेश्चन ने इन दोनों को मिला दिया तो आपका क्वेश्चन बन गया है, क्या बन गया आपका क्वेश्चन, ये आपका पहला NAND गेट, इसका आउटपुट दूसरे NAND गेट के दोनों इनपुट से कनेक्ट किया हुआ है, इसका आउटपुट सेकेंड NAND गेट के दोनों इनपुट से कनेक्ट किया हुआ है, ये ए ये बी, तो यहां आएगा एक्स, एक्स इज इक्वल टू व्हाट ए डॉट बी होल बार, तो ये भी एक्स ये भी एक्स, बोलो क्या मिलेगा वाई इक्वल टू एक्स डॉट एक्स का होल बार मींस एक्स बार, यहां एक्स का वैल्यू क्या है ए डॉट बी बार, और ये एक्स का वैल्यू और ये इसका बार, इसका मतलब आंसर आ गया क्या ए डॉट। सर्किट जो दिया है आपको उसका रिजल्टेंट आया एंड ए डॉट बी, गिवन सर्किट इज बिहेविंग लाइक एंड गेट। लेकिन अब
क्वेश्चन में इनपुट के वेवफॉर्म्स गिवन है और ये वेवफॉर्म्स डिजिटल वेवफॉर्म होते हैं, डिजिटल सिग्नल्स होते हैं, डिजिटल वेवफॉर्म्स होते हैं। और डिजिटल वेवफॉर्म्स को कैसे समझते हैं तो ध्यान दीजिए, डिजिटल सिग्नल्स में दो लेवल होते हैं, एक तो हाई और एक लो। हाई को कहते हैं 1 और लो लेवल को बोलते हैं क्या, 0। आप देखिए क्वेश्चन में लिखा हुआ है इनपुट ए ऐसा बना हुआ है, फिर ऐसे बना हुआ है, यहां पर ये डैश डैश, फिर ये ऊपर गया, फिर यहां पर ऐसे आ रहा है, फिर ऐसे आ रहा है। तो आप देखिए अगर मैं इन डैश डैश को आगे बढ़ाऊंगा तो ये इस तरह से जाएंगे नीचे, ये तो इनपुट। अगर मैं इनपुट की वैल्यूज लिखता हूं यहां पर तो देखो यहां क्या आएगा, 1 हाई है, ये क्या आएगा लो, 0 0 1 1 0 0। तो ये हो गया इनपुट नंबर के फॉर्म में। अगर मैं इनपुट बी को देखता हूं तो बी आप देखिए कैसे बना हुआ है, यहां पर हाई है, देन फिर लो है, देन फिर हाई है, देन फिर लो है, देन फिर हाई है, देन फिर लो है, एंड देन फिर हाई। तो ये 1 0 1 0 1 0 1, ए और बी दोनों आ गए, तो आउटपुट वाई क्या आ जाएगा, ए डॉट बी मल्टीप्लाई करना है, बोलो 1 into 1 1, 0 into 0 0, 0 into 1 1 1 into 0 sorry, 0 into 1 0, 1 into 0 0, 1 into 1 1, 0 into 0 0 0 into 1 0। तो आउटपुट क्या आया, 1 0 0 0 1 0 0, मतलब हाई देन लो देन हाई एंड देन लो। तो ये आ गया आपका आउटपुट। और एक कौन से ऑप्शन प्रेजेंट है देख सकते हैं आप, थर्ड ऑप्शन। तो इसका करेक्ट आंसर जो आ रहा है वो आ रहा है थर्ड ऑप्शन। क्वेश्चन नंबर 30 का करेक्ट आंसर है थर्ड ऑप्शन।